बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं हकीम मुतसर अदील और आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, हालिया दिनों में गले का दर्द, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी, बुखार के साथ जिस्म में दर्द, ये तकरीबन हर घर का मसला बना हुआ है। बहुत से अफराद इसकी लपेट में हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि इन मसाइल से बचने के लिए आप अपने घर में, अपने किचन में से बर वक्त कौन सी ऐसी अशिया का इस्तेमाल करके नज़ला, ज़ुकाम, गले का दर्द, बुखार से आप महफूज रह सकते हैं, बच सकते हैं। बर वक्त अगर आप इसका इलाज करें तो इंशाल्लाह आप मुमकिन तौर पर किसी बड़ी परेशानी से बचें। दर्द होना, नज़ला, ज़ुकाम ये एक आम सी बात है, लेकिन अगर आप इसका बर वक्त इलाज नहीं करते तो ये इंतहाई तकलीफ़ का बायस बनती है। गले का दर्द, नज़ला, ज़ुकाम वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होता है। बाज़ अफराद ऐसे होते हैं जो बर वक्त इसका इलाज नहीं करते, कोई ख़ास तवज्जो नहीं देते इस पर, जो बाद में परेशानी का सबब बनती है। इसके लिए फिर उन्हें एंटीबायोटिक अद्वियात का इस्तेमाल करना पड़ता है, जो बाज़ औक़ात साइड इफ़ेक्ट का भी बायस बनती है। बहुत से अफराद एंटीबायोटिक अद्वियात का इस्तेमाल करके मैदे के मसाइल, मैदे में दर्द, भूख की कमी, जी मत लाना जैसे मसाइल की फिर शिकायत करते हैं। इससे बेहतर है कि अगर आप इसका बर वक्त इलाज करें तो आप मुमकिन तौर पर आने वाली किसी बड़ी परेशानी से महफूज रह सकते हैं। चलते हैं, अब मौजू की तरफ चलते हैं। मैं आपको बताता हूं कि आप अपने किचन में से कौन सी ऐसी अशिया का इस्तेमाल कर सकते हैं जो गले के दर्द, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार के लिए इंतहाई अगर आप अपने गले में दर्द महसूस कर रहे हैं, गले में वर्म महसूस कर रहे हैं, साथ बुखार है, जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस कर रहे हैं, तो आप इस सूरत में हल्दी लें, छोटा आधा चम्मच, उसे एक पाव दूध में अच्छी तरह पकाएं। पका के मीठे के तौर पर आप उसमें शहद का इस्तेमाल करें। एक चम्मच या हस्बे ज़रूरत आप उसमें शहद मिला लें और दिन में एक दफ़ा इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह एक ही खुराक से आपको फ़र्क। अगर खांसी है, नज़ला, ज़ुकाम है, साथ गले में आप खराश महसूस कर रहे हैं, तो इसके लिए आप एक छोटा सा टुकड़ा आप अदरक का ले लें। साथ आप दालचीनी के 3 टुकड़े इतने इतने ले लें, उंगली के बराबर आप 3 टुकड़े ले लें। एक गिलास पानी लें, उसमें अच्छी तरह उबाइल करें। इसे उबाइल होने के बाद आप रात सोने के टाइम इसका इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह एक ही खुराक से आपको काफ़ी हद तक इस गले के दर्द, बुखार में आपको। अगर आप गले में दर्द महसूस कर रहे हैं, गले में खराश है, वर्म महसूस कर रहे हैं, तो इसके लिए आप पुदीने के ताज़ा पत्ते ले लें। 10 से 15 पत्ते ताज़ा पुदीना होना चाहिए। आप आधा गिलास पानी लें, उसमें अच्छी तरह उबाइल कर लें। इसे उबाइल करके आप इसे दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह एक ही दिन में आप अपने गले में बेहतरी महसूस करेंगे। अगर आपको बुखार है, जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस कर रहे हैं, साथ सर्दी भी महसूस हो रही है, तो इसके लिए आप तुलसी के ताज़ा पत्ते लें। 10 पत्ते आप तुलसी के लें, जिसे आम ज़ुबान में हम न्याज़बो भी कहते हैं। आम लोग घरों में लगाई होती है, चटनी वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं। आप 10 पत्ते वो ले लें। 1.5 कप आप पानी लें, उसमें अच्छी तरह उबालें। उसे उबाल कर आप उसमें 1 चम्मच शहद का मिलाकर इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इससे आपका बुखार भी उतरेगा और सर्दी भी कम हो जाएगी। अगर आपको शदीद खांसी हो रही है, खांसते खांसते आपको गले में भी दर्द महसूस हो रहा है, गले में खराश महसूस हो रही है, तो इसके लिए आप मुलट्ठी लें। मुलट्ठी 2 अदद ले लें टुकड़े, आप इतने इतने टुकड़े होने चाहिए मुलट्ठी के। साथ ही इतनी मिकदार में आप दालचीनी ले लें। हल्का हल्का इन्हें ज़र्ब लगा के पीस लें। 1.5 कप पानी में आप इन्हें अच्छी तरह उबाइल करें। उबाइल करके आप छान लें। उसमें मीठे के तौर आप शहद का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह एक ही खुराक आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको खांसी में अफाका। उम्मीद है कि ये टोटके आपको ज़रूर फ़ायदा पहुँचाएंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह पाक सबका हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।